आज बुटीक को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए जिससे आपको हमारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू राज बुटीक। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी इलेक्ट्रिक स्विंग मशीन कैसे कंट्रोल करते हैं, पैरों से कैसे कंट्रोल करते हैं। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए, ये हमारी इलेक्ट्रिक स्विंग मशीन है। ये हमारा फुट है। अब मैं आपको इसे कंट्रोल करना सिखाऊंगी। ये देखिए, हम मशीन चलाएंगे, फुट पे ऐसे पैर रखेंगे, ये देखिए, और प्रेस करेंगे। अगर हमें तेज़ मशीन चलानी है थोड़ा ज़्यादा प्रेस करेंगे। देखिए, स्लो करनी है तो हल्का हल्का ऐसे ऐसे करेंगे। जैसे कई बार थोड़ी थोड़ी सिलाई लगानी है, जैसे घुमा घुमा के लगानी है, जिग जैग बनाना है या कुछ बनाना है, तो उस तरीके से पैर पे, ये देखिए, पैर का फोकस देखिए। अब ये मंदी चल रही है मशीन। ये देखिए, ये जैसे सलवार के पोंचे बनाते हैं, ये मैं इस टाइम जिग जैग बना रही हूँ। रुक गई और अब देखिए फिर आप पहले धीरे धीरे प्रेस करें। आप थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये अच्छे से कंट्रोल करना आ जाएगा। हल्का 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 हल्का। ये देखिए, ये मैंने दिखाया था, धीरे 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 प्रेस करना है, हल्का हल्का, बिल्कुल हल्का हल्का करना है, इस तरीके से। ये फास्ट है। जैसे हमें लंबी सिलाई लगानी है, जैसे हम सलवार की कलियां जोड़ते हैं, उस तरीके से ऐसे दबा के रखें, सिलाई लग जाएगी। रोकना हो तो हम ऐसे ही धीरे धीरे इसको छोड़ देंगे। इसे ऐसे प्रेस करेंगे, ऐसे प्रेस करेंगे। जैसे ही हमें सिलाई लगानी है, लंबी लगानी है या राउंड में लगानी है या कुछ भी है, कोई कोने करने हैं, हमारी सिलाई ख़त्म होती है तो हम इसको धीरे धीरे ऐसे छोड़ देंगे। और स्टार्ट करनी है तो ये आप धीरे धीरे ऐसे प्रैक्टिस करेंगे तो आप बहुत जल्दी सीख जाएंगे। ये देखिए, फास्ट, ये फास्ट है। मुझे उम्मीद है जितनी जानकारी मैंने दी है आपको समझ आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो समझ आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे